एक बूढ़ा बंदर भूख प्यास से पूरा सूख चुका था। उसके पास खाने पीने के लिए कुछ भी नहीं था। तभी उसने ऊपर देखा तो आसमान से एक बॉक्स उसके पास गिरा। बंदर बॉक्स उठाया और बॉक्स खोला तो उसके अंदर एक नक्शा दिखा। बंदर नक्शे को लेकर रेगिस्तान की ओर चल पड़ा। कुछ दूर चलने के बाद उसे एक बहुत बड़ा नदी मिला। बंदर बहुत खुश हुआ। वह नदी की तरफ दौड़ा और नदी से पानी पीकर अपनी प्यास बुझाई और वह खुश होकर रोने लगा।